ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਹੁਸ਼ਿਆਰ ਪਰ ਬਲੋਕ ਹਾਜੀਪੁਰ ਦੇ ਅਧੀਨ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਪਿੰਡ ਆਸਪਰ ਦਾ ਅਰਣੁਕਮਾਰ ਰਾਣਾ ਭਾਰਤੀ ਫੌਜ ਵਿੱਚ ਬਣਿਆ ਲੈਫਟੀਨੈਂਟ ਜਦੋਂ ਨੌਜਵਾਨ ਅਰਣੁਕਮਾਰ ਰਾਣਾ ਲੈਫਟੀਨੈਂਟ ਬਣ ਕੇ ਆਪਣੇ ਪਿੰਡ ਪਹੁੰਚਿਆ ਤਾਂ ਪਿੰਡ ਵਾਸੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਬੜੇ ਖੁਸ਼ੀ ਅਤੇ ਚਾਵਾ ਨਾਲ ਅਰਣੁਕਮਾਰ ਰਾਣੇ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਰਣੁਕਮਾਰ ਰਾਣੇ ਨੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੇ ਮੱਥਾ ਟੇਕ ਕੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦਾ ਅਰਸ਼ੀਦ ਬਾਦ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤਾ ਲੈਫਟੀਨੈਂਟ ਬਣਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੀ ਕਿਹਾ

भारतीय सेना में मेरी तीन अक्टूबर 2023 को मेरी तेईस हुई थी फिर हमारा एक साल की कड़ी ट्रेनिंग के बाद सात सितम्बर दो हजार चौबीस को मैंने भर्ती होकर भारतीय सेना में आया इस मुकाम पर कितनी मेहनत करनी पड़ी हाँ इसके लिए मेहनत करनी पड़ी शारीरिक तौर पर भी मानसिक तौर पर भी इसमें मेरे परिवार ने मेरे दोस्तों ने बहुत ज्यादा सहयोग दिया गाँव का भी एक बहुत आवश्यक रोल रहता है क्योंकि एक प्रक्रिया होती है उसमें अगर आप जाओगे तो उसमें जब इंटरव्यू में बैठते हो तो उसमें एक चीज सबसे मेन होती है कि आप कहां से आते हो वो आपको ज्यादा निर्भर करता है कि आपका बैकग्राउंड क्या है तो जहाँ से आप आते हो सबसे पहले आपकी स्कूलिंग वहीं से चालू होती है उनसे आप सीखते हो और वही आपके व्यवहार में आपके आचरण में वो बात डलती है और फिर आप वही आके आगे जाके चीज दिखाते हो तो कितना रहा कितने सजोगा काम कामयाबी मगर परिवार का बहुत ज्यादा रहा है चाहे मेरे चाचा जी हो मामा जी हो मेरी नानी जी हो मेरी माता जी हो एंड मेरे ताऊ जी ताई जी जो मेरे सिबलिंग्स हैं उनका बहुत बड़ा सहयोग रहा है मेरे दोस्तों का बहुत बड़ा सहयोग रहा है उनसे मुझे बहुत सीखने को मिला परिवार में और भी है कोई जो आर्मी जो सेवा कर रही है इस बेले हाँ जी मेरे ताऊ जी बी एस एफ से रिटायर्ड हैं मेरी मदर जो मेरी माता जी हैं वो खुद अभी सीआरपीएफ में सब इंस्पेक्टर के ग्रुप में सर्व कर रही हैं मेरे नाना जी हैं वो सूबेदार से रिटायर हुए थे मेडिकल कोर्स से और जो मेरे मेरे जो सीआरपीएफ में भी सेवा दे चुके हैं तो ऐसे मेरी परिवार में अलग अलग लोग भारतीय सेना में और भारत भारत के लिए सर्व कर रहे हैं जो नौजवान इस वेले नशे बल जा रहे हैं उन नौजवानों की मैसेज नौजवान में उन नौजवानों को बस यही कहना चाहूंगा कि जैसे संयुक्त राष्ट्र में भी कहा है कि हमारे देश की सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा जो युवा आबादी है वो हमारे देश की है तो जो युवा होता है उसके अंदर बहुत ज्यादा एनर्जी होती है अगर अपनी ऊर्जा है वो सही दर्शन सही दिशा में लगाए तो वो क्या कुछ नहीं कर सकता नशे में पढ़ना एक बहुत गलत चीज़ है जिससे आप नहीं आपका परिवार जो आपका समाज आसपास का वो सबसे ज्यादा इससे प्रभावित होता है तो मुझे लगता है उसमें ना पढ़े जो आपकी ऊर्जा है उसको सही दिशा में लगाए देश के लिए लगाए अपने गांव के लिए लगाए अपने लिए लगाए अपने परिवार के लिए लगाए तो इससे क्या होगा आपका परिवार भी बढ़ेगा आपका जो समाज है जिस परिवार के आप रहते हो वो भी आगे बढ़ेगा कि तो देखो जी पहले तो मेरा सबको बहुत हाथ धोड़ के नमस्कार और बेटा लेफ्टिनेंट बना मेरे लिए बहुत गर्व की बात है मैं बहुत खुश हूँ बहुत खुश हूँ मेरा बेटा आर्मी में लेफ्टिनेंट बना है उनकी जगह दो हजार पांच में ज्वाइन किया और मैं सब इंस्पेक्टर क्लर्क हूँ सीआरपीएफ में अभी और जलंधर में पोस्टेड हूँ मेरा एक ही बेटे है अरुण मैं जहा भी ट्रांसफर गई हूँ जहाँ भी मेरा स्थानांतरण हुआ है मेरा बेटा के भी में

शुरू से पढ़ाई के लिए तो बड़ा सीरियस रहा है देना बस हम यही कहना चाहते हैं कि बच्चे जो नशों में पढ़ रहे हैं उन नशों से दूर रहें अपनी स्टडी पे ध्यान दें अपने पेरेंट्स के कहने पे चलें और बस अपनी स्टडी पे ध्यान फोकस करें ऋतिक राणा जी थोड़े तो ब्रदर भारतीय फौज में अफसर बने हैं कि मान महसूस हो रहा है भाजी पहले तो मैं मुबारकबाद देना चाहता अपने बड़े भ्रा ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਮਹਿਸੂਸ ਫਕਰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਕਿ ਮੇਰਾ ਵੱਡਾ ਭਰਾ ਡੈਕ ਲੈਫਟੇਨੈਂਟ ਬਣਿਆ ਹੈ ਇਸ ਏਰੀਆ ਦਾ ਨਾਮ ਰੋਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਪਿੰਡ ਦਾ ਨਾਮ ਰੋਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਫਕਰ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਬਾਕੀ ਸਾਡੇ ਆਂਡ ਗਵਾਂਡ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਪਿੰਡ ਵਾਲੇ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਮਨਾ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਟਾਈਮ ਪਹਿਲਾ ਹੀ ਪਿੰਡ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਹੀ ਬੱਚਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਡੈਕਟ ਲੈਫਟੇਨੈਂਟ ਬਣਿਆ ਹੈ ਮਾਤਾ ਵੀ ਤਾਂ ਨਾਮ ਰੋਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਤਾਂ ਇਹ ਚਾਚੀਆਂ ਦਾ ਵੀ ਨਾਮ ਰੋਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਫਕਰ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋ ਰਿਹਾ ਆਪਣੇ ਭਰਾ ਤੇ ਉਸੀਂ ਖੁਦ ਆਰਮੀ ਚੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਇਸ ਮੁਕਾਮ ਤੇ ਪਹੁੰਚਰ ਬਾਤ ਬਹੁਤ ਮਿਹਨਤ ਕਰ ਰਹੀ ਬੰਦੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੀ ਕਹਣਾ ਚਾਹੋ ਭਾਈ ਬਹੁਤ ਮਿਹਨਤ ਕਰਨੇ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਮੈਂ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਕੀਤੀ ਬਟ ਚਲੋ ਰੱਬ ਨੇ ਸਾਥ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਚਲੋ ਸਾਡੇ ਭਰਾ ਨੂੰ ਭਰਾ ਤਾਂ ਸਾਥ ਦਿੱਤਾ ਆਪਣੇ ਆਪਾ ਫਿਰ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰੇ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਤਾਂ ਬਣਿਆ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਭਰਾਵਾਂ ਵਿੱਚ ਤਿੰਨ ਭਰਾ ਹੈ ਆਪਾਂ ਤਿੰਨਾ ਭਰਾਵਾਂ ਵਿੱਚ ਸਾਡਾ ਵੱਡਾ ਭਰਾ ਤਾਂ ਬਣਿਆ ਚਲੋ ਛੋਟਾ ਭਰਾ ਵੀ ਬਣੇਗਾ ਹੁਣ ਅੱਗੇ ਨੂੰ